हेलो गाइस, मेरा नाम संजय है। आज हम देखेंगे फनी मीम्स। चलो स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को कैसा लगेगा कमेंट कर कर बताना। देखो अब मैं क्या करता हूँ। हरिराम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? गलाव में पानी आ गया। देखा आपने का टीका लगाया है। लापरवाही का नतीजा। अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो। रहने दो। हाय हाय मूवी देखने जाना। तो तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। अपने जिगर को नाचू आज छम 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 तो आ गया। प्यारी समझ गई। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? जय बजरंग बली। आयो रे माँ। दे दो भाई, दे दो। आएगा होटल भी आ गया। लड़की के संग में क्या मजा। आयो रे माँ। अबे साले तभी देखो भाई कौन तुरी में
चोदो मामो तेरा बहन के कितनी औसम है। कसम क्या प्रोग्राम दिखा दिया तूने। तो हाँ जी गाइस, कैसी लगी वीडियो? अगर आपके चेहरे पे स्माइल आई है ना भाई, तो भाई कमेंट करके जाना, ठीक है। और भाई बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, आपको तो पता है सारी चीज का, और हम कंटिन्यू कर रहे हैं सारी चीज। तो आपका प्यार और आपका सपोर्ट बहुत जरूरत है हमें इस चीज की, क्योंकि अभी चैनल की रीच बहुत ज्यादा डाउन है। तो उठने में टाइम लगेगा, वो तभी उठेगी जब आप सपोर्ट करोगे।